ये है मिक्सी ग्राइंडर। देखेंगे इसमें कार्बन लगाया जाता है, तो कार्बन लगाना काफ़ी आसान होता है। अगर नहीं चलने का कारण जो होता है मिक्सी को, वो ज़्यादा नहीं होता है। एक तो लीड का प्रॉब्लम हो सकता है, दूसरा कार्बन का प्रॉब्लम हो सकता है, और तीसरा जो इसमें रेस्ट स्विच लगा होता है, तो ज़्यादा लोड देने पे, ओवरलोड पे वो स्विच अपने आप को वर्क करना बंद कर देता है, और फिर दोबारा उसे ऑन करने के लिए फिर उस स्विच को दोबारा जब प्रेस किया जाता है यानी दबाया जाता है, तो फिर बिल्कुल वर्क करने लगता है। तो देखेंगे काफ़ी अच्छा चल रहा है।